नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल ट्रेडर्स डायरी में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं पैरामाउंट कम्युनिकेशन के ऊपर। यहाँ पर 12 रुपये 80 पैसे का स्टॉक रह गया है। हमने काफ़ी दिनों में देखा कि यहाँ पर कैसे उथल पुथल मची है। स्मॉल कैप की गिरावट से यहाँ पर जो है पैरामाउंट कम्युनिकेशन भी बचा नहीं है दोस्तों यहाँ पर। तो हमने काफ़ी ज़्यादा बढ़ावा भी देख लिया था इसका, जिस तेज़ी से भाग रहा था, लेकिन उस तेज़ी से गिरते हुए भी हमने देख लिया और सारे गेन यहाँ पर ख़राब हो चुके हैं। अब पैरामाउंट कम्युनिकेशन में अब क्या करने चाहिए, अब इसके ऊपर हम बात करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों हर चीज को समझते हैं और अपनी बात को पूरा करते हैं। तो दोस्तों प्राइस है 12 रुपये 80 पैसे और यहाँ पर आप एक चीज ध्यान रखिएगा, वॉल्यूम्स जो है वो घट चुके हैं। अब घट इसलिए चुके हैं क्योंकि ये जो जितने भी वॉल्यूम्स आपको दिख रहे हैं उसमें यहाँ पर जो डिलीवरी ज़्यादा हो रही है। कुल मिला के इन्वेस्टमेंट ही हो रहा है, ट्रेडिंग हो नहीं रही है। थोड़ा बहुत बेचवाल यानी बेचने वाले हैं, बस इससे ज़्यादा और कुछ नहीं है। यहाँ पर जो है खरीदारी ही है, लेकिन स्टॉक चलेगा नहीं अभी। अब इसके दो रीजंस है। सबसे पहला रीजन तो आपका बी सेगमेंट है। बी सेगमेंट यानी इंट्राडे। अब इंट्राडे की अगर हम बात करें इस स्टॉक में, पहले आपने देखा हो जब आप इस स्टॉक में, मैंने आपको इसमें ट्रेडिंग के लिए, माफ़ कीजिएगा, इन्वेस्टमेंट के लिए मैंने बोला था लमसम 11 रुपये या 12 रुपये के आसपास मैंने बोला था पिछली वीडियो में, जो शुरुआती मैंने इसकी पहली वीडियो बनाई थी। अब उसमें आपने देखा होगा कि उस वक्त यहाँ पर जो 20-20% के सर्किट लग जाते थे, 20-20%, 10-10% के यहाँ पर। तो ट्रेडिंग की जो रेंज थी वो बहुत ही अच्छी थी, ट्रेडिंग जमकर हो रही थी, वॉल्यूम भी जमकर हो रहे थे। लेकिन अब क्या है, अब दिक्कत ये है, 20 सेगमेंट में डाल दिया और साथ ही साथ 5% का सर्किट कर दिया है। ये दूसरी प्रॉब्लम है, 5% का सर्किट। अब ये इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, 5% का सर्किट इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अभी जो देखें ट्रेडर के हिसाब से तो ये एक इशू है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ये दो है। अब दो में से सबसे पहली बात, तो सबसे बड़ी बात, बी सेगमेंट हट जाना चाहिए। बी सेगमेंट हट जाता है तो यहाँ पे जो है स्टॉक वापस अपने पावर में आ जाएगा। यहाँ पे जो है ट्रेडिंग फिर से होने लगेगी और जहाँ ट्रेडर नहीं है वहाँ पर आपका जो है वॉलेटिलिटी बहुत कम होती है। तो ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो है यहाँ पर वॉलेटिलिटी वापस लौटेगी। बी सेगमेंट में बहुत सारे स्टॉक्स हैं, ठीक है ना, बहुत सारे स्टॉक्स हैं जो बी सेगमेंट में हैं, जिनकी स्थिति इस वक्त काफ़ी ज़्यादा ख़राब चल रही है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, बी सेगमेंट में हटने के बाद यहाँ पर जो है वापस यहाँ पर वॉल्यूम आती हुई नज़र आएंगे। साथ ही ट्रेडर जो है, ट्रेडर का इंटरेस्ट जो है वो आता हुआ नज़र आएगा। अभी यहाँ पर क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट लेवल था अपना 15 रुपये, ठीक है ना। 15 रुपये मैंने आपसे बात करते करते मैंने बहुत बार मैंने बताया कि 15 रुपये जब ये गिरा था तो 15 रुपये एक लक्ष्मण रेखा थी, जैसे तोड़ने के बाद यहाँ पे जो है और गिरावट आ सकती है। लगभग 3 से 4 रुपए की मैंने बात की थी और वही हुआ। सीधे यहाँ पर 11-11.5 रुपए के आसपास का यहाँ पर जो है लो बनाया है यहाँ पर। और इस स्टॉक ने फिर मैं यहाँ पर जो है, वो एक रीज़न भी था क्योंकि यहाँ पर जो है हम लोग को समझ नहीं आ रहा था, बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आया कि हुआ क्या है। क्योंकि यहाँ पर जो है, यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर स्मॉल कैप जो है वो क्रैश हो गया था, मिड कैप जो है क्रैश हो गया। मिड कैप और स्मॉल कैप की जो छोटे छोटे शेयर्स थे, छोटे छोटे जो मिड क्वालिटी में कहें, मिड क्वालिटी में आते थे, वो शेयर गिर गए थे। तो यहाँ पर उस स्मॉल कैप की गिरावट में पैरामाउंट ने भी यहाँ पर जो है सहयोग दिया थोड़ा, यहाँ पर जो है अपना काम बढ़ाया और यहाँ पर ये भाई साहब भी गिर गए। तो यहाँ पर जो है अपने को 11 रुपये 20 पैसे, 11 रुपये 30 पैसे के आसपास या 11 रुपये 50 पैसे के आसपास जो है हम गिरावट देख चुके हैं। तो कुल मिला के अपने को ये समझ में आता है, टेक्निकल सबसे बेहतर है, टेक्निकल ही चलना। 15 रुपये पर एग्जिट का यहाँ पर जो है मौका था, ठीक है ना। 25 रुपये पर भी मौका था, लेकिन यहाँ वहाँ 25 रुपये पर ज़्यादातर लोगों ने किया नहीं, लेकिन 15 रुपये पर जो है मौका था और आपको 3 रुपये का गैप भी मिल जाता। तो ये होता है टेक्निकल पावर। तो इसको टेक्निकल पावर यहाँ पर जो है समझना बहुत इम्पोर्टेंट है। तो दोस्तों आप करें क्या, अब देखिए आपका जो स्टॉक है उसका पी रेशियो जो है वो कभी 100 के ऊपर था, अब रह चुका है 65.93, जबकि इंडस्ट्री पी 33.82 है और बुक वैल्यू आपका 9.89 है। मैं 10 रुपए के आसपास मानता हूँ, 10 पैसे की यहाँ पर जो है कोई दिक्कत की बात नहीं है। 10 रुपए के आसपास अगर मानते हैं तो यहाँ पर स्टॉक चल रहा है 12 रुपये 80 पैसे के आसपास, 2 रुपये 80 पैसे ऊपर है। तो ज़्यादा कुछ खास ऊपर नहीं है, एकदम जो है स्टॉक जो है जहाँ से चला था वहीं आकर खड़ा हो चुका है। तो अब यहाँ पर एक चीज़ सोचने वाली बात यह है कि चलिए हम मानते हैं कि Q4 जो है वो सॉरी यहाँ पर जो है Q1 जो है रिजल्ट है वो ख़राब आए, लेकिन क्या पैरामाउंट के ही आए? नहीं, यहाँ पर जितने ओवरऑल शेयर्स हैं
ज़्यादातर 90% स्टॉक्स जो है उनके Q1 के रिजल्ट जो है Q4 से कंपैरिजन करने पर खराब ही हैं। तो ध्यान रखिएगा, ये आपको बात मैंने बता दी कि यहाँ पर जो है जो रिजल्ट में आपको दिख रहा है ज़्यादा उस पर यहाँ पर जो है यहाँ पर आंख लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर सबके रिजल्ट खराब आए हैं, ना कि सिर्फ पैरामाउंट केबल के कि यहाँ पर जो है कि यहाँ पर जो है शेयर जो है वो धड़ाम से गिर जाए, ठीक है ना। और इतने खराब रिजल्ट भी नहीं है और कंपनी प्रॉफिटेबल है। अब बात करें यार शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो दोस्तों यहाँ पर प्रमोटर अभी भी होल्ड कर रहे हैं 2021 जून के हिसाब से यहाँ पर जो है होल्ड कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पर सबसे खराब चीज़ ये है कि FIIs ने जो है अपनी सारी स्टेक जो है वो हटा दी है। ये एक यहाँ पर जो है एक पॉइंट हम कह सकते हैं कि यहाँ पे खराब है और ये बेकार बात भी है। लेकिन हाँ, प्रमोटर जो है जितनी स्टेक गिरवी रखी है उसमें से कमी कर रहा है, तो प्रमोटर लगातार जो है वो कम कर रहा है अपनी प्लेजिंग स्टेक। हालांकि अगर हम बात करें कि यहाँ पर जो है नोमोरा सिंगापुर यहाँ पर बेचते हुए नजर आए थे, तो 4 जून के बाद जो है नोमोरा ने यहाँ पर जो है बेचना बंद कर दिया। तो उम्मीद है आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर नोमोरा जो सेल कर रही थी वो उसने अपनी सेलिंग जो है वो रोक दी है। तो यहाँ पर नोमोरा की तरफ से तो अब कोई सेलिंग है नहीं। जो स्टॉक गिरा है सिर्फ अपने मार्केट की वजह से गिरा है। और आप जानते हैं कि स्मॉल कैप के जो शेयर्स हैं वो ज़्यादातर शेयर्स जो है वो अभी तक रिकवर नहीं हो पाए। तो स्मॉल कैप का जो फंडा है, जो मार्केट क्रैश हुआ था, स्मॉल कैप का इंडेक्स क्रैश हुआ था, निफ्टी क्रैश नहीं हुआ था। निफ्टी क्या हुआ था मैंने आपको बताया था, अगर मैं आपको दोबारा बता दूं तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो यहाँ पर जो है निफ्टी को ये ऊपर ले जा रहे थे जो बड़े बड़े फंड हाउसेस का है, बड़े चंक्स का है। तो यहाँ पर जो है निफ्टी को जो है वो ऊपर ले जा रहे थे, निफ्टी प्लस में होती थी, लेकिन स्मॉल कैप के जो शेयर्स है वो क्रैश हो जाते थे 10-10%। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर जो है खेल चलता था और लोगों को समझ में नहीं आता था। मुझे भी समझ में नहीं आया कि चल क्या रहा है। मैं तो यहाँ पे जो सिर्फ टेक्निकल की बात करता हूँ, मैं देख रहा कि सुबेक्स, पैरामाउंट कम्युनिकेशन जिसके ऊपर हम बात करते हैं, पैरामाउंट कम्युनिकेशन, सुबेक्स, HSCL, यहाँ पर बात करें ब्रैडकॉम ग्रुप सबसे बड़ा यहाँ पर जो है सबसे बड़ा प्लेयर यहाँ पर मैं कहता हूँ, जितने भी मैंने बताए, डेटामेटिक, ये सब धड़ाम से गिर रहे थे। तो ये स्थिति आ गई थी कि समझ में नहीं आ रहा था कि ये चल क्या रहा है, क्योंकि निफ्टी ऊपर जा रहा था, हमको लगता था कि मार्केट ऊपर जा रहा था, लेकिन यहाँ पर असल में खेल कुछ और ही चल रहा था, जिसकी वजह से यहाँ पर पैरामाउंट कम्युनिकेशन में गिरावट, भारी गिरावट देखने को मिली है। तो उम्मीद है आप पूरी बात को समझ गए होंगे। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पर जो है आपको करना क्या है। आपको देखिए एक स्टॉप लॉस लेके चलना है। अगर आप 15 पर भी नहीं बेच पाए, क्योंकि मैंने कहा था 15 बेच लो, अगर आपने बेच लिया होगा तो 11 रुपये कुछ पैसे पर मैंने कहा था कि वापस खरीद लीजिए। यहाँ पर स्मॉल कैप जो है वो वापस सही हो रहा है और यहाँ पर जो है असर जो है वो पैरामाउंट कम्युनिकेशन पे जरूर दिखेगा। और वैसा दिखा भी, लो से रिकवरी हुई। लेकिन यहाँ पर अगर आपने 15 रुपये पर नहीं बेचा और ये गैप आपने नहीं ले पाया और अभी भी आपके पास शेयर्स हैं, ठीक है ना, तो अगर आपके पास शेयर्स है तो आपको भैया देखिए 10 रुपये 50 पैसे का, आपको कोई भी हो, आपने नया लिया हो, आपने पुराने लिए बैठे हो, जो भी हो, जिसकी भी फ्रेश एंट्री हुई हो या पुराने होल्ड कर रहे हो, आपको 10 रुपये 50 पैसे के आसपास का यहाँ पे जो स्टॉप लॉस रखना ही है। आसपास के 10 रुपये 50 पैसे का स्टॉप लॉस आपको रखना ही चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो है एक 11 रुपये 20 पैसे के आसपास जो है हमने लो से रिकवरी देखी थी। 11 रुपये 30 पैसे के आसपास, 11 रुपये 20 पैसे के आसपास जो है लो बना था, जिसके बाद हमने रिकवरी देखी थी एक सपोर्ट की तरह। वो लेवल अब हमारे सामने आएगा, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। 11 रुपये 20 पैसे आप मान के रखिएगा, अभी ध्यान नहीं है इतना कि यहाँ पर जो है कितना, यहाँ पर 11 रुपये 50 पैसे का लेवल था या 11 रुपये 20 पैसे का लेवल था, इन दोनों में से कोई एक लेवल है। लेकिन हाँ, यहाँ पर जो है अभी इतना में इसके बीच में ही है, 11 रुपये से नीचे नहीं है, तो ठीक है। तो यहाँ पर आपको जो है मेन जो इंपॉर्टेंट लेवल है 11 रुपये 20 पैसे, उसके नीचे ही आपको स्टॉप लॉस रखना है। अब क्यों रखना है? अगर ऑपरेटर चाल भी चलता है, मार्केट की कोई गिरावट आती है, ठीक है ना, दोनों में से कुछ भी अगर होता है, ज़्यादातर मैं ऑपरेटर की वजह से करता हूँ ये चीज़, क्योंकि अगर ऑपरेटर यहाँ पर चाल चलता है तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट लेवल होता है वहाँ पर उसे पता होता है कि लोग खड़े हैं यहाँ पर, तो उस लेवल को जो है हिट करने की कोशिश करता है, ध्यान रखिएगा। और उस लेवल को हिट करने के बाद वापस स्टॉक जो है वो रिकवर हो जाता है। आपने कभी भी आपने ये नोटिस किया होगा। तो अगर ऐसा होता है तो आप इस चीज़ से बचेंगे, और यहाँ पर जो है नीचे लगा होगा आपका स्टॉप लॉस, तो आप इस चीज़ से दूर रहेंगे। भले ही यहाँ पर जो है थोड़ा सा नीचे स्टॉप लॉस ज़्यादा है इंपॉर्टेंट लेवल के,
ठीक है ना। लेकिन उस चीज़ से जो है ऑपरेटर की चाल से आप बच के रहेंगे। तो इस चीज़ को आप जो है अपना के चल सकते हैं। आप इस स्टॉप लॉस को जो है मैं सजेस्ट करूँ, आप ये स्टॉप लॉस जो है लेकर चल सकते हैं अगर आपकी इच्छा हो तो दोस्तों मैंने आपको हर चीज़ बता दी है। 20 सेगमेंट हटने दीजिए, वापस सब कुछ नॉर्मल होता हुआ नजर आएगा इन शेयर्स में, क्योंकि ये छोटे शेयर्स हैं और यहाँ पर ट्रेडिंग मांगता है आदमी, ठीक है ना। तो यहाँ पर सब कुछ नॉर्मल होता हुआ नजर आएगा। अब यहाँ पर अगर आपको कुछ भी समझ में ना आया हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पूछ लिया, कुछ मैंने गलत बता दिया, कुछ पूछना हो, कुछ बताना हो आपको इस स्टॉक के बारे में, अलग किसी के बारे में, तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब, प्लस बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि आपके पास नए नए नोटिफिकेशन जो है वो आपके पास आते रहे। तो आप दीजिए मुझे इजाज़त। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।